मुझे लग रहा है सर जैसे पैसे हाँ? कराची कांग्रेस फ्रॉड का बोलो भैया फ्रॉड तो मैं बना रहा कोर्ट तो देख जो पहले ऐसी एम्बुलेंस लगी थी और ये सुभाष चंद्र बोस है देख मेरा पासपोर्ट उम्र स्वराज की बात देश के कोने कोने में पहुंचे। पैदल उनके दोस्त के सुझाव को गांधी जी ने इसी समय दोस्त की